गाइस सीरियसली ये गणेश बिंगो पुश चॉपर किचन का असली गेम चेंजर है। देखो, बस एक हल्का सा पुश और प्याज, टमाटर, लहसुन सब फाइनली चॉप हो जाता है। 725 मिलीलीटर की बड़ी कैपेसिटी मिलती है, तो चाहे चटनी बनानी हो, ग्रेवी प्रेप करनी हो या सलाद, सब कुछ हो जाता है इंस्टेंटली। और इसकी कीमत है मात्र 200 रुपये और प्रोडक्ट का लिंक कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप किचन में टाइम बचाना चाहते हो, ट्रस्ट मी, दिस चॉपर इज टोटली वर्थ इट।